क्या आपको लगता है ये चेंजेस गेम चेंजर होंगे? विल दे मेक लाइफ इजियर फॉर कंज्यूमर्स और बिजनेसेस? पूरे देश में टैक्स के बर्डन को कम किया, टैक्स की व्यवस्थाओं को सरल किया और 8 साल के बाद समय की मांग है कि हम एक बार उसको रिव्यू करें। हमने एक हाई पावर कमेटी को बिठा करके रिव्यू शुरू किया, राज्यों से भी विचार विमर्श किया और मेरे प्यारे देशवासियों, हम नेक्स्ट जनरेशन जीएसटी रिफॉर्म्स लेकर के आ रहे हैं। नमस्ते दोस्तों और वेलकम बैक टू आवर चैनल आपकी खबर राजनीति। आज हम डिस्कस करेंगे एक ब्लॉकबस्टर न्यूज जो आपकी पॉकेट, बिजनेसेस और पूरे इकोनॉमी को ट्रांसफॉर्म कर सकती है। यस, वी आर डाइविंग डीप इनटू द सेंट्रल गवर्नमेंट्स ब्रांड न्यू जीएसटी गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स प्रपोजल, जिसमें सिर्फ दो मेन टैक्स स्लैब्स 5% और 18% का प्लान है और ये चेंजेस इस दिवाली तक यानी नवंबर 2025 तक अप्लाई हो सकते हैं। सो तैयार हो जाइए क्योंकि आज हम इस न्यूज के सारे फैक्ट्स और डिटेल्स को कवर करेंगे इस वीडियो में। हाई लेवल सोर्स के मुताबिक 15 अगस्त 2025 को सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक गेम चेंजिंग प्रपोजल भेजा है स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर के ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स को, जो जीएसटी रेट्स को सिंप्लीफाई और रैशनलाइज करने का काम करते हैं, इसीलिए वो बनाए गए हैं। अब ये प्रपोजल क्या है? गवर्नमेंट चाहती है कि एग्जिस्टिंग 12% और 28% टैक्स स्लैब को कंप्लीटली रिमूव करने की बात किया जाए। इंस्टेड सिर्फ दो मेन टैक्स रेट्स रहेंगे, 5% और 18%, और लग्जरी या हार्मफुल आइटम्स जैसे टोबैको प्रोडक्ट्स और ऑनलाइन गेमिंग के लिए एक स्पेशल 40% टैक्स स्लैब होगा। ये न्यूज क्यों बड़ी है? क्योंकि जीएसटी हमारी डेली लाइफ, शॉपिंग और बिजनेसेस को डायरेक्टली इफेक्ट करता है। पहले लेट्स अंडरस्टैंड द करंट जीएसटी स्ट्रक्चर। अभी के सिस्टम में चार मेन टैक्स स्लैब्स हैं। पहला है 0% एसेंशियल फूड आइटम्स जैसे अनपैक्ड ग्रेन्स, वेजिटेबल्स और मिल्क। दूसरा है 5% डेली यूज आइटम्स जैसे क्लोथ्स अंडर 1000, फुटवेयर अंडर 500 और बेसिक हाउस होल्ड गुड्स। तीसरा है 12% स्टैंडर्ड गुड्स जैसे प्रोसेस्ड फूड, मोबाइल फोन्स और सर्टेन सर्विसेज। और चौथा है 18% इलेक्ट्रॉनिक्स, रेस्टोरेंट सर्विसेज और मोस्ट प्रोफेशनल सर्विसेज। 28% लग्जरी और हार्मफुल आइटम्स जैसे कार, एयर कंडीशन, टोबैको और ओवररेटेड ड्रिंक्स। प्लस देयर इज अ सेस ऑन सम आइटम्स लाइक टोबैको, जो टोटल टैक्स को 88% तक के जाता है। लेकिन नए प्रपोजल में 12% और 28% स्लैब्स को रिमूव कर दिया जाएगा। मतलब 12% स्लैब की ऑलमोस्ट 99% आइटम्स अब 5% स्लैब में शिफ्ट हो जाएंगी और 28% स्लैब की नियरली 90% गुड्स और सर्विसेज 18% स्लैब में आएंगी। ये एक मैसिव शिफ्ट है जो प्राइसेस को लो कर सकता है। अब बात करते हैं उस स्पेशल 40% टैक्स रेट की। सोर्सेस के अकॉर्डिंग ये हाई रेट सिर्फ 7 स्पेसिफिक आइटम्स पे लगेगा। फॉर एग्जांपल टोबैको प्रोडक्ट्स, इनका टैक्स 40% होगा, लेकिन सेस के साथ टोटल टैक्स रेट अभी के 88% पे ही रहेगा। ऑनलाइन गेमिंग, इसको हार्मफुल कैटेगरी में रखा गया है, सो इस पे भी 40% टैक्स लगेगा। लग्जरी आइटम्स जैसे हाई एंड कार्स और प्रीमियम प्रोडक्ट्स भी स्लैब में आ सकते हैं। बाकी आइटम्स जो अभी 28% में है जैसे टीवी, फ्रिज या कॉस्मेटिक्स, मोस्टली 18% स्लैब में मूव करेंगे। ये स्टेप गवर्नमेंट का हार्मफुल प्रोडक्ट को, कंजप्शन को डिस्करेज करने का एफर्ट भी दिखाता है। अब ये प्रपोजल का क्या होगा? फाइनेंस मिनिस्टर का ग्रुप ऑफ मिनिस्टर इस पर डिटेल डिस्कशन करेगा और अपनी रिकमेंडेशंस जीएसटी काउंसिल को सबमिट करेगा। जीएसटी काउंसिल जो इनडायरेक्ट टैक्सेस के लिए सुप्रीम डिसीजन मेकिंग बॉडी है, अगले महीने यानी सितंबर 2025 में मीट करेगी। अगर ये प्रपोजल अप्रूव हो जाता है तो दिवाली 2025 तक अराउंड नवंबर अक्टूबर में ये न्यू जीएसटी फ्रेमवर्क इंप्लीमेंट हो सकता है। एक्साइटिंग, राइट? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अपने 79th इंडिपेंडेंस डे स्पीच में 15 अगस्त 2025 को क्लियरली कहा था कि जीएसटी रेट्स में सिग्निफिकेंट रिडक्शन से कॉमन पीपल और स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को बड़ी रिलीफ मिलेगी। उनका विजन है कि सिंप्लीफाइड टैक्स सिस्टम से प्राइसेस कम होंगे, कंजम्पशन बढ़ेगा और इकोनॉमिक ग्रो करेगी। इस प्रपोजल में एग्जैक्टली वही डायरेक्शन दिखता है। ये जीएसटी चेंजेस आर की कैरेक्टर्स सेक्टर्स को मैसिवली बेनिफिट करेगा। लेट्स ब्रेक इट डाउन। टेक्सटाइल, चीपर क्लोथ्स और फैब्रिक्स। दूसरा होगा फर्टिलाइजर्स, फार्मर के लो कॉस्ट इनपुट्स, रिन्यूएबल एनर्जी, सोलर पैनल्स, विंड एनर्जी इक्विपमेंट्स पे लोअर टैक्सेस, ऑटोमोबाइल्स, कार और टू व्हीलर्स की प्राइसेस में कमी आएगी। हैंडीक्राफ्ट्स, आर्टिजन्स को बूस्ट मिलेगा। एग्रीकल्चर, फार्मिंग टूल्स और सर्विसेज पे रिलीफ।
हेल्थ केयर, मेडिकल सर्विसेज और इक्विपमेंट्स पे लोअर टैक्स, इंश्योरेंस, अफोर्डेबल इंश्योरेंस प्लान। ऑफिशियल सोर्सेस के कहने हैं कि लोअर जीएसटी रेट से डिमांड और कंजप्शन बढ़ेगा, जिससे इकोनॉमी को बूस्ट मिलेगा। प्लस इनिशियल रेवेन्यू लॉस जो टैक्स कट से होगा उसकी रिकवरी कुछ मंथ्स में हो जाएगी एज कंजप्शन इंक्रीजेस। कुछ सेक्टर्स में टैक्स रेट सेम रहेंगे, फॉर एग्जांपल हाई लेबर इंटेंसिव और एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर्स जैसे डायमंड्स और प्रेशियस स्टोन पे करंट टैक्स रेट ही अप्लाई होंगे, क्योंकि ये ग्लोबल मार्केट में कॉम्पिटिटिव है। जीएसटी एक्ट के अंडर मैक्सिमम 40% टैक्स ही लग सकता है किसी भी आइटम या सर्विस पे, सो ये एक लीगल कैप है। लेट्स टॉक नंबर्स। करंट जीएसटी सिस्टम में रेवेन्यू के ब्रेकडाउन ये है: 80% स्लैब 65 of total GST revenue, 28% slab 11% revenue contribution, 12% slab just 5% revenue, and 5% slab 7% revenue, 0% slab obviously no revenue, लेकिन ये essential items के लिए है। न्यू सिस्टम में फोकस सिर्फ 5% और 18% स्लैब पे होगा, जो जीएसटी के कलेक्शन को सिंप्लीफाई करेगा और बिजनेस के लिए कंप्लायंस इजियर बनाएगा। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इससे टैक्स इन्वेजन भी कम होगा क्योंकि सिस्टम ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। ये चेंजेस क्यों इंपॉर्टेंट है? पहला, लोअर टैक्स रेट का मतलब है चीपर गुड्स और सर्विसेज, जो आपकी और मेरी पॉकेट के लिए गुड न्यूज है। दूसरा, स्मॉल बिजनेस और स्टार्टअप्स के लिए टैक्स कंप्लायंस इजियर हो जाएगा, व्हिच मींस मोर ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज। तीसरा, इंक्रीज कंजप्शन से इकोनॉमी में डिमांड बढ़ेगी, क्रिएटिंग मोर जॉब्स और अपॉर्चुनिटीज। और लास्ट बट नॉट लीस्ट, हार्मफुल प्रोडक्ट्स से हायर टैक्स से पब्लिक हेल्थ को भी प्रमोट किया जा रहा है। सो दोस्तों, ये था जीएसटी का नया प्रपोजल का कंप्लीट डीप डाइव। क्या आपको लगता है ये चेंजेस गेम चेंजर होंगे? विल दे मेक लाइफ इजियर फॉर कंज्यूमर्स और बिजनेसेस? अपनी थॉट्स कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन कीप वॉचिंग आपकी खबर।